औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल वज़ाइफ़ सबा। आज के वीडियो का टॉपिक मौसम के एतबार से हैं। आजकल का मौसम सर्दियों का मौसम चल रहा है। हर घर में ही नज़ला ज़ुकाम खांसी बुखार इस तरह के मसाइल का सामना करना पड़ रहे हैं। आज हम आपके लिए एक बड़ा ही अच्छा अमल लेकर आए हैं। यकीन करें, डॉक्टर्स बदल बदल कर थक जाते हैं। बच्चा बीमार है, घर में घर का कमाने वाला बीमार हो गया है, घर चलाने वाली, खाना बनाने वाली, घर का ख्याल रखने वाली बीवी, शोहर का ख्याल रखने वाली, बच्चों का ख्याल रखने वाली बीवी माँ जब बीमार हो जाए तो फिर तो घर का सारा सिस्टम ही उल्टा हो जाता है। परेशानी देखें आप बहरहाल हर सूरत में पड़ रही है, चाहे कमाने वाला बीमार है, चाहे घर को चलाने वाली बीमार है, या चाहे घर का बच्चा बीमार है। हम डॉक्टर्स बदल बदल कई भी बाज़ औक़ात तो थक जाते हैं, शिफा है कि मिल ही नहीं रही होती। आज हम आपके लिए ख़ास तौर पे सर्दियों के मौसम में जिस चीज़ का सबसे ज़्यादा सामना और जिस तकलीफ़ को सबसे ज़्यादा सहना पड़ता है वो है खांसी। खांसी को लेकर आपके लिए बड़ा ही बेहतरीन टोटका लेकर आए हैं, अमल लेकर आए हैं, वजीफ़ा लेकर आए हैं। बलगम वाली खांसी है या खुश्क खांसी है, जिसमें ऐसा लगता है कि जैसे खांसी की आवाज़ किसी गहराई में से, कुएं में से आ रही है। कोई सी भी खांसी है, खांसी की किसी भी किस्म के लिए आप ये अमल कर सकते हैं। अमल जैसे ही आपका ख़त्म होगा, आपकी खांसी को मुकम्मल तौर पे आराम आ जाएगा। वो भी इस तरह आराम आएगा कि आपके एक सीज़न तक, यानी सर्दियों का जिस सीज़न में आप ये अमल करेंगे उस सीज़न में आपको दोबारा खांसी नहीं होगी। 7 दिन का अमल है, अमल की मुद्दत 7 दिन है। और आपने क्या करना है, मैं दोबारा बता दूं कि खुश्क खांसी और बलगमी खांसी और खांसी की हर तरह की तकलीफ़ के लिए, हर तरह की किस्म के लिए आप ये अमल कर सकते हैं। स्क्रीन पे एक दुआ आएगी, उसको आपने पढ़ना है, अपने अमल में शामिल करना है। एक बार नमाज इशा के बाद आपने ये अमल करना है। अमल क्या है कि आपने एक बार सूरत फातिहा पढ़नी है, एक बार आयतल कुर्सी पढ़नी है, 3 बार सूरत इखलास पढ़नी है। तीनों चीज़ों को आप पढ़ लें। और अमल के शुरू में आपने अमल शुरू करने से पहले 3 बार दुरूद इब्राहिमी पढ़ने हैं। अमल जब आपका मुकम्मल हो जाया करेगा रोज़ की बेस पे, क्योंकि 7 दिन का अमल है, तो आपने 3 बार दुरूद इब्राहिमी दोबारा फिर आखिर में पढ़ने हैं। यानी अमल के अव्वल और आखिर 3 बार दुरूद इब्राहिमी पढ़ें। जब आप तीनों चीज़ें पढ़ लें, एक बार सूरत फातिहा, एक बार आयतल कुर्सी, 3 बार सूरत इखलास, जब आपने ये तीनों चीज़ें पढ़ ली हैं तो इसके बाद आपने एक बार ही ये दुआ पढ़नी है जो आपके सामने स्क्रीन पे आ रही है। और इस दुआ को आपने सिर्फ़ एक बार पढ़ना है। मैं आपको वैसे बता देती हूँ। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा ज़ाबल बासा रब्बनास शुफ़ अंतल शाफ़ी ला शिफ़ाउ इल्ला शिफ़ाउका शिफ़ाअन ला युग़ादिरु सुक़मा। इस दुआ में आपके लिए, आपकी सहूलत के लिए स्क्रीन पर भी आ रही होगी दुआ, और स्क्रीन में मैंने वीडियो में ऐड कर दी है दुआ। आप कहीं से भी वीडियो स्टॉप करके इस दुआ को देख सकते हैं, तफसील से पढ़ सकते हैं। और ज़ेर ज़बर पेश के साथ आपके लिए इस दुआ को वीडियो में शामिल कर दिया गया है। तो आप इस दुआ में अल्लाह पाक ने को बताया गया है कि रब्बनास, ए लोगों के रब, तू अंतल शाफ़ी, तू शिफा देने वाला है, तेरे सिवा कोई शिफा नहीं दे सकता और तेरे सिवा कोई शिफा देने वाला नहीं है। मुझे इस बीमारी से निजात दिला, तकलीफ़ से, इस बीमारी से, और ऐसे निजात के जो मुझे हमेशा के लिए इस तकलीफ़ को मेरी दूर कर दे। बहुत ही खूबसूरत दुआ है। अल्लाह पाक से दुआ की गई है, अल्लाह पाक से अपील की गई है, दरख्वास्त की गई है। खांसी का मर्ज़ एक तकलीफ़ मर्ज़ है। इसके अलावा मैंने आपको ये भी कहा था कि आपको कुछ टोटके बताऊंगी जो आप कर सकते हैं खांसी के लिए। अदरक का रस, आपने क्या करना है,
थोड़ा सा 1 इंच का टुकड़ा ले लें अदरक का। उस अदरक के टुकड़े को कद्दूकश कर लें और उस कद्दूकश किए हुए अदरक को आपने क्या करना है कि उसको बिल्कुल स्क्वीज़ कर लें, निचोड़ लें। अब जो अदरक का रस निकलेगा उसको आप किसी एक छोटी सी प्याली में डाल लें। 1 चम्मच तकरीबन निकल जाएगा अदरक का रस। उसमें 1 चम्मच ही शहद का मिला लें, 1 चम्मच ही शहद का मिला लें और दोनों को अच्छी तरीके से मिक्स करें, अच्छी तरीके से यकजान करके फिर आपने ये अदरक का रस जो शहद में मिक्स होया हुआ है, इसको आपने, ये शर्तिया टोटके आपको बता रही हूँ जो आजमूदा टोटके हैं, आपने क्या करना है कि इसको आपने तकरीबन दिन में 2 बार, दिन में 2 बार 1 चम्मच सुबह के टाइम पे और 1 चम्मच शाम के टाइम पे, रात के टाइम पे बल्कि आप कर लें, शाम के टाइम नहीं रात का टाइम कर लें। क्योंकि जिस वक्त आप अदरक का रस और शहद ये जो मिक्सचर आप 1 चम्मच लोगे, इसके बाद आपने कुछ भी नहीं खाना पीना, पानी तक नहीं पीना, कुछ भी नहीं खाना पीना। इसके अलावा अगर खुश्क खांसी है तो उसके लिए भी आप बड़ा ही ज़बरदस्त टोटका, खुश्क खांसी में आप गरम दूध में हल्दी डालकर ये पका लें, 1 गिलास दूध का बना लें, इसमें 1 चम्मच देसी घी का डालना है, 1 चम्मच देसी घी का डालना है और फिर आप इसको अच्छे तरीके से मिक्स करके तकरीबन नीम गर्म हो, कोसा कोसा हो, फिर आप इस दूध को पिएं। खुश्क खांसी अगर है तो आपको उसी रात सुकून हो जाएगा, आपकी खांसी में काफ़ी हद तक बेहतरी हो जाएगी। अच्छा, अगर बलगम वाली खांसी है, बलगम वाली खांसी भी होती है, ये भी इंतहाई तकलीफ़ दह मर्ज़ होता है। इंसान का कहीं भी बैठना मुश्किल हो जाता है, लेटना मुश्किल हो जाता है, सोना मुश्किल हो जाता है, बार बार बलगम की वजह से तकलीफ़ का सामना करना पड़ रहा होता है, बाज़ औक़ात शर्मिंदगी का सामना करना पड़ रहा होता है। लेकिन क्या करें, बीमारी तो बीमारी होती है, इंसान इसमें बिल्कुल बेबस होता है। तो बलगम वाली अगर आपकी खांसी है तो उसमें आप काला नमक ले लें, उस काले नमक को थोड़े से मिकदार थोड़ी रखिएगा, शहद ले लें, शहद 1 चम्मच लें, उसके अंदर आधी से भी यानी क्वार्टर टाइप है ना, जितना आपको नमक सूट करता हो, जितना आपको लगता है कि अगर ब्लड प्रेशर हाई का मर्ज़ आपको नहीं है तो फिर आप काला नमक ले लें और उसमें शहद में इतना नमक मिक्स करें कि एक माजून सा बन जाए। फिर आपने इस माजून को सुबह शाम 1-1 चम्मच लेना है। ये अमल 7 दिन तक करना है। तकरीबन जो लोग खुश्क खांसी का शिकार हैं वो लोग भी कर सकते हैं, गरम दूध देसी घी वाला, हल्दी वाला। और बलगम वाली खांसी अगर का शिकार है तो फिर आप काला नमक और शहद वाला टोटका करिएगा। दोनों ही टोटके बेहतरीन है और अमल भी बेहतरीन है। खांसी 20-20 दिन, 1-1 महीना भी रहती है, लेकिन इस अमल से 7 दिन में चली जाएगी इंशाअल्लाह अज़ीज़।